हे गाइस, वेलकम बैक टू इसम वाले। मेरा नाम रईस है और हमारा शॉप मुंबई वसई में लोकेटेड है। आज हमने काम किया जेटा ED17C46। ये इसका पार्ट नंबर है। इसमें कुछ ग्रुप्स के फॉल्ट्स आते हैं इंजेक्टर के, और बहुत सारे फॉल्ट्स आते हैं। वो सारे इसमें रिपेयर हो जाते हैं। ये हमारे पास केरला से है। इसे हम वापस डिलीवर कर देंगे। इसे हमने पूरा चेक कर लिया है और अब ये गाड़ी स्टार्ट हो जाएगी। अगर आपके पास eSIM रिपेयर करना है या कुछ और क्वेरीज है eSIM रिलेटेड, या फिर गाड़ी में कोई सी भी मॉडल्स के रिलेटेड, तो हमें इस नंबर पर कांटेक्ट करें। थैंक्स फॉर वॉचिंग। जय हिंद।